दोस्तों ये रहता है Realme की तरफ से आने वाले 8i का बॉक्स, जहां पर बॉक्स के अंदर आपको 18 वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता है और साथ ही आपको मिल जाती है एक टाइप सी बेस्ड केबल और एक केस कवर। बात अगर इस फोन की करी जाए तो यहाँ पर आपको 6.6 इंचेस की फुल HD प्लस के रेजोल्यूशन वाली IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और साथ ही रहता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। फोन के बैक को अगर देखा जाए तो ये एक ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है, जहां पर आपको 50+2+2 मेगापिक्सल के कैमरास भी देखने को मिलेंगे और देखा जाए तो इस फोन का लुक काफी इंटरेस्टिंग लगने वाला है आपको।